ये हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि दरअसल यहाँ पर किस तरीके से लोग एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई तमाम जो लोग हैं वो यहाँ पर मजहब और जात पात को भूलने के बाद यहाँ पर मदद कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि भारी तादाद में यहाँ पर पानी की बोतल्स हैं, खाने का सामान है, जो लोगों को जरूरत है, जो लंगर के तौर पर यहाँ पर दिया जा रहा है। मैं अलग अलग तस्वीरों के जरिए दिखाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर काफी ज्यादा लोग आए हैं। जहां तक कैमरे की नजर आपको दिखाई देगी वहां तक आपको लोग नजर आ रहे हैं और एक दूसरे को काफी ज्यादा मुश्किलात का सामना यहाँ पर करना पड़ रहा है, लेकिन तमाम लोग मदद कर रहे हैं। मेरे साथ यहाँ पर कुछ लोग खड़े हुए हैं जो यहाँ के लोकल लोग हैं, जो खड़े हुए हैं, जो यहाँ पर मदद कर रहे हैं। वैसे आपसे जानना चाहूंगा कि किस तरह की आप लोग मदद कर रहे हैं और कैसे कैसे लोग यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पे वैसे जितने भी कम्युनिटीज़ है सब यहाँ पे हैं, ऐसा कुछ है नहीं कि यहाँ पे सिख अलग से हैं या मुस्लिम अलग से, जितने भी हैं सारे यहाँ पे सब कुछ कर रहे हैं। और जो भी हम कुछ कर रहे हैं वो इंडिविजुअल एफर्ट्स हैं। हमारे दोस्त जो हैं वो बाहर बैठे हैं, उनके फंड्स हैं, हमारे खुद के फंड्स हैं। हमने सब कुछ कलेक्टिव करके हम सारा जहाँ जहाँ पे हमें लग रहा है रिलीफ कैंप्स हैं वहाँ पे हम खुद जा रहे हैं, मेडिसिन लेके, बाकी बिस्कुट्स लेके, जो भी है ईटेबल्स है, सब कुछ लेके जा रहे हैं। बाकी ये है, ये जो है सरबजीत है, ये मेरे फ्रेंड ही यहाँ पे मुझे अचानक मिल गए थे। तो ये जो यहाँ पे ये एक वॉलंटियर्स है, ये रिलीफ कैंप चल रहा है यहाँ पे गुरुद्वारा का, ये आपको सरबजीत, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर लोग हैं, जहां तक मैं देख पा रहा हूं या मेरे कैमरामैन देख पा रहे हैं, कितनी मुश्किलात यहाँ पर आपने देखी हैं और किस तरीके से आप लोगों की यहाँ पर मदद कर रहे हैं। सर हमारे पास यहाँ पे जवाहर नगर, मैजूर नगर, जितने भी एरियाज हैं जो इस टाइम पे फ्लड अफेक्टेड एरियाज हैं, वहाँ से हर एक एरिया से लोग रेस्क्यू होके यहाँ पे आ रहे हैं। हर जगह के जो विक्टिम्स हैं, फ्लड विक्टिम्स हैं, हमारे पास यहाँ पे पहुँच रहे हैं। इस टाइम पे ब्रदरहुड लेवल पे काम हो रहा है, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे काम हो रहा है। हम जो चीज़ हमारे पास नहीं है, हम NGOs और गुरुद्वारा कमेटी है और साथ में हमारे आर्मी की जो हेल्प मिल रही है, जहाँ से भी कोई भी एवेन्यू लगा के हम यहाँ पे सामान इकट्ठा कर रहे हैं और हम इन लोगों के लिए मुहैया करवा रहे हैं। बिल्कुल, यहाँ पर हर मजहब के लोग हैं, जिस तरीके से मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर हर मजहब के लोग हैं और जो तमाम तरीके की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं ज्यादा से ज्यादा रिवर फ्लो लेने की। आप बताइए कि किस इलाके में, आपसे जब मेरी बात हो रही सबसे थोड़ी देर पहले आपने बताया कि आप खुद यहाँ तक के पानी में गए, वहां से निकल के यहाँ पर लोगों को लाए हैं। हमने कल हमने टारगेट किया था, हमारा मेन रेस्क्यू हमने किया था कल बेमना में। बेमना ये सरसैदाबाद बेमना जो वर्स्टली इफेक्टेड था, वहाँ पे अभी भी जो पानी की लेवल है वो हमारे यहाँ तक गई थी। तो हमने क्या किया था, हमने एक बोट अरेंज किया था, छोटा सा बोट, उसमें हमने 300 kg का सामान उसमें आ जाता है, तो उसमें हमने सामान डाल दिया था। खुद हमारे जितने भी वॉलंटियर्स थे वो हम पानी में थे, तो वहाँ पे हम खाना पहुँचा रहे थे, क्योंकि वहाँ तक कोई नहीं पहुँच पा रहा है। यहाँ पे रिलीफ कैंप्स में हम ज़्यादातर मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन जो भी खाना है वो हम खुद आगे पहुँचा रहे हैं। बिल्कुल, यहाँ के लोगों के जज्बे को हम भास्कर न्यूज सलाम करता है, क्योंकि तमाम जो लोग हैं वो जात पात मजहब को भूलने के बाद भी यहाँ के लोगों की मदद कर रहे हैं। एक बार फिर से मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि पर्वत आगे आके दिखाएंगे कि यहाँ पर किस तरीके से भारी तादाद में लोग रुके हुए हैं। हालांकि जहां तक भी आप देखेंगे वहां पर भारी तादाद में ही लोग हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि यहाँ पर अपनों की मदद अपने ही करते नजर आ रहे हैं। कैमरामैन पर्वत सिंह के साथ सरफराज सैफी, श्रीनगर, भास्कर न्यूज।